क्या आप लोगों ने कभी सोचा है हमारे सौर मंडल में आवाज कैसी होती है? पहली बात तो अंतरिक्ष पूरी तरह से शांत होने के कारण, और यहाँ कोई हवा मौजूद नहीं है, क्योंकि अंतरिक्ष एक वैक्यूम है और ध्वनि तरंगे वैक्यूम के मध्य से यात्रा नहीं कर सकती। लेकिन फिर भी अंतरिक्ष में मौजूद रेडियो वेव्स द्वारा वस्तुओं की आवाज को सुना जा सकता है, और वैज्ञानिकों ने इसी तरह स्पेस से आने वाले रेडियो वेव्स को साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया। तो चलिए अंतरिक्ष में मौजूद उन रहस्यमय आवाजों को सुनते हैं।